नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स.शिक्षा वेबसाइट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं यहाँ डिस्कस करूँगा बेस्ट मिक्सर ग्राइंडर फॉर डेली यूज, दैनिक इस्तेमाल के लिए एक बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर मशीन। दोस्तों, यहाँ आप जानेंगे ओरिएंट किचन क्राफ्ट मिक्सर ग्राइंडर के बारे में। इस बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर के दो वेरिएंट अवेलेबल है मार्केट में। पहला 500 वाट मोटर के साथ और दूसरा 750 वाट मोटर के साथ। 500 वाट मोटर वाले वेरिएंट की कीमत है 1699 रुपये, यानी कि 1700 में एक कम। वहीं 750 वाट मोटर वाले वेरिएंट की कीमत है 2699 रुपये, यानी कि 2700 रुपया में एक कम। दोस्तों, ओरिएंट ब्रांड का किचन क्राफ्ट मिक्सर ग्राइंडर डेली इस्तेमाल के लिए बेस्ट ऑप्शन है, और ऐसा क्यों है यह मैं आपको आगे बताऊंगा। यहाँ पे मैं आपको यह जरूर बता दूं, इन दोनों वेरिएंट के मोटर में है कॉपर वाइंडिंग, यानी कि कॉपर कॉइल है। तो इस दोनों वेरिएंट का मोटर कम बिजली खपत करता है लेकिन ज़्यादा पावर जनरेट करता है। तो दोस्तों, ओरिएंट ब्रांड के इन दोनों किचन क्राफ्ट मिक्सर ग्राइंडर के बारे में विस्तार से जानने के लिए आइए गैजेट्स.शिक्षा पर। इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहाँ पे आपको इस बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर का पूरा रिव्यू, स्पेसिफिकेशन, कीमत, वारंटी, साथ ही खरीदने का लिंक, पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं ओरिएंट किचन क्राफ्ट मिक्सर ग्राइंडर के खास टेक्निकल फीचर्स। यहाँ पे मैं जो भी टेक्निकल फीचर्स बताऊंगा ये दोनों वेरिएंट के लिए एप्लीकेबल है। इन दोनों वेरिएंट में सब कुछ समान है, अंतर है तो बस मोटर पावर का। तो दोस्तों, जैसा कि मैं शुरुआत से कह रहा हूँ कि ओरिएंट ब्रांड का किचन क्राफ्ट मिक्सर ग्राइंडर डेली यूज के लिए बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि इसके साथ आता है ½ लीटर का चटनी जार। दोस्तों, बाजार में शायद ही कोई मिक्सर ग्राइंडर सेट है जिसके साथ आपको मिलता है 0.5 लीटर का चटनी जार। अक्सर सभी मिक्सर ग्राइंडर सेट के साथ आते हैं 0.3 लीटर का चटनी जार, लेकिन ओरिएंट ब्रांड के किचन क्राफ्ट मिक्सर ग्राइंडर के साथ आता है 0.5 लीटर का चटनी जार। किचन क्राफ्ट के दोनों वेरिएंट के साथ आपको मिलते हैं 3 जार। तो चटनी जार के अलावे बाकी 2 जार में से एक है 0.8 लीटर का मल्टीपर्पज जार और दूसरा है 1.25 लीटर का ब्लेंडर। ओरिएंट किचन क्राफ्ट मिक्सर ग्राइंडर के साथ आते हैं स्टेनलेस स्टील जार, और जिसमें ब्लेड है निकेल का। निकेल वही मेटल है जिसका इस्तेमाल होता है कॉइन बनाने में। निकेल एक प्रेशियस मेटल है और उसकी मजबूती कमाल की होती है। ओरिएंट किचन क्राफ्ट मिक्सर ग्राइंडर का बॉडी ABS प्लास्टिक में बना हुआ है और उसकी क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। और ओरिएंट ब्रांड देती है 24 महीने की वारंटी। दोस्तों, शायद ही कोई मिक्सर ग्राइंडर सेट है बाजार में जिसका चटनी जार ½ लीटर का है। अक्सर मिक्सर ग्राइंडर के साथ होते हैं 300 ml का चटनी जार। मिक्सर ग्राइंडर का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है रोजाना बनने वाले खाने के लिए मसाला तैयार करने में। बड़ा चटनी जार का फ़ायदा यह है कि पर्व त्योहार में, फंक्शन में जब ज़्यादा खाना बनाना है तब मसाला 2 बार नहीं बनाना पड़ेगा। इसके अलावा इस मिक्सर ग्राइंडर का बिल्ड और डिज़ाइन भी बढ़िया है। ओरिएंट ब्रांड दे रही है 2 साल की वारंटी। किचन क्राफ्ट के दोनों वेरिएंट 500 वाट मोटर वाले और 750 वाट मोटर वाले वाजिब कीमत में एक बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर है। आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। दोस्तों, अगर यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।